जो टिनिटस का प्रॉब्लम है, मैं इसको डॉक्टर स्पेक्ट्रा का इंस्ट्रूमेंट यूज करने के लिए मैं सजेस्ट कर रहे हैं मैडम। धीरे धीरे वो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। जब शुरू होते इमीडिएटली ट्रीटमेंट लेने से जल्दी जल्दी होते। मेरा 3 साल होने के बाद मैं शुरू किया, इसलिए थोड़ा मेरा डिले क्योर दिखते। जी। शुरू करके 1.5 साल में आपका ट्रीटमेंट शुरू किया। ओके। अभी मेरा 65 to 70% क्योर है मेरा। इस यही मैडम इंस्ट्रूमेंट मेरा। हाँ हाँ, इससे ये थेरेपी चल रही है आपकी, ईयरफोन्स हैं और डिवाइस है हमारा।